ଆର୍ମି ରାଲି ପାଇଁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ଟି ରହୁଛି, ଗୋପବନ୍ଧୁ ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ ପାରାଦୀପରେ ରହୁଛି ରାଲି, ପୁରା ଡିଟେଲ୍ସ ଇନ୍ଫର୍ମେସନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଦେବି, ତେଣୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ନିଜର ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର୍ କରିବା ମଧ୍ୟ ଭୁଲିବେନି। ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ଟି ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କର, ଆର୍ମି ରାଲି ରହୁଛି ଗୋପବନ୍ଧୁ ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ ପାରାଦୀପରେ ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କର ରାଲି, ଯାହାକି ଆର୍ମି ରିକ୍ରୁଟିଂ ଅଫିସ୍ କଟକ ତରଫରୁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ରହୁଛି। ରାଲି ଡେଟ୍ ରହୁଛି 8 ଏପ୍ରିଲ୍ରୁ 15 ଏପ୍ରିଲ୍ 2020, ଅର୍ଥାତ୍ ଏପ୍ରିଲ୍ 8ରୁ 15 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କର ରାଲି ଡେଟ୍ ରହିବ। ଯେଉଁ କେଟେଗୋରି ଯେଉଁ ପୋଷ୍ଟ ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କର, କେଉଁ କେଉଁ ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ରାଲି ରହୁଛି, ନା ସୋଲଜର ଜେନେରାଲ ଡ୍ୟୁଟି ବା GD ପାଇଁ ରହୁଛି, ସୋଲଜର ଟେକ୍ନିକାଲ ଯେଉଁଥିରେ କି ଆଭିଏସନ୍ ରହିବ, ନର୍ସିଂ ରହିବ ଏବଂ ନର୍ସିଂ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଭେଟେନାରୀ ପୋଷ୍ଟ ରହିବ, ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟେ ପୋଷ୍ଟ ରହୁଛି ସୋଲଜର କ୍ଲର୍କ ଏବଂ ଷ୍ଟୋର୍ କିପର, ଲାଷ୍ଟରେ ରହୁଛି ସୋଲଜର ଟ୍ରେଡ୍ସମ୍ୟାନ୍। ଏହି 4ଟି କେଟେଗୋରି ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ରାଲି ରହିବ, ଯାହାକି 8 ଏପ୍ରିଲ୍ରୁ 15 ଏପ୍ରିଲ୍ 2020ରେ ରହିବ। ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ ରାଲିରେ ଯେଉଁମାନେ ଭାଗ ନେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ବା ରାଲି ଆଟେଣ୍ଡ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କୁ ଫାଷ୍ଟ ଅନଲାଇନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆବେଦନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆପ୍ଲାଏ ମୋଡ଼ ରହିବ, ଆପଣଙ୍କୁ ଅନଲାଇନ୍ ଆବେଦନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆପ୍ଲାଏ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛି 8/2020ରୁ ଅନଲାଇନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ଏହି ରାଲି ପାଇଁ। ଅନଲାଇନ୍ ଆବେଦନର ଶେଷ ତାରିଖ ରହିବ 23/3/2020, ଅନଲାଇନ୍ ଆବେଦନର ଶେଷ ତାରିଖ 23/3/2020, ଏବଂ ଏହାର ଆଡ଼ମିଟ୍ କାର୍ଡ଼ କେବେ ଇସ୍ୟୁ ହେବ ଆପଣଙ୍କର, ନା 24 ମାର୍ଚ୍ଚରୁ 30 ମାର୍ଚ୍ଚ 2020 ମଧ୍ୟରେ ଆପଣ ଆଡ଼ମିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ଇସ୍ୟୁ ହେବ, ଅର୍ଥାତ୍ ଆପଣ ଯେଉଁ ମେଲ୍ ଆଇଡ଼ି ଦେବେ ସେଇ ମେଲ୍ ଆଇଡ଼ିକି ସେମାନେ ସେଣ୍ଡ କରିଦେବେ, ଆପଣ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଆଉଟ୍ ବାହାର କରିପାରିବେ। ତ 24 ମାର୍ଚ୍ଚରୁ 30 ମାର୍ଚ୍ଚ 2020ରେ ସେମାନେ ଆଡ଼ମିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ସେଣ୍ଡ କରିବେ। ନେକ୍ସଟ ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କର ରାଲି ଡେଟ୍, ରାଲି ଡେଟ୍ କହିସାରିଛି 8 ଏପ୍ରିଲ୍ରୁ 15 ଏପ୍ରିଲ୍ 2020ରେ ଆପଣଙ୍କର ରାଲି ରହିବ। ଆଡ୍ରେସ୍ କେଉଁ ଆଡ୍ରେସ୍ ରହିବ, ନା ଗୋପବନ୍ଧୁ ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ ପାରାଦୀପ ଜଗତସିଂହପୁର ଓଡ଼ିଶା, ଏହି ଆଡ୍ରେସ୍ରେ ଆପଣଙ୍କର ରାଲି ରହିବ। ଆଉ ଥରେ କହି ରଖୁଛି, ଗୋପବନ୍ଧୁ ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ ପାରାଦୀପ ଜଗତସିଂହପୁର ଓଡ଼ିଶା, ଏହି ଆଡ୍ରେସ୍ରେ ଆପଣଙ୍କର ରାଲି ରହୁଛି। ଏବଂ ଏଥିରେ କେଉଁମାନେ ଇଲିଜିବୁଲ୍, ହୁ କ୍ୟାନ୍ ଆପ୍ଲାଏ, ଓଡ଼ିଶା କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ସ ତ ଆବେଦନ କରିବେ, କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶାର ସବୁ ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରାର୍ଥୀ ଏଥିରେ ଭାଗ ନେଇପାରିବେ ନାହିଁ। 10ଟି ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରାର୍ଥୀ ଭାଗ ନେବେ, କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରାର୍ଥୀ ଏଥିରେ ଭାଗ ନେଇପାରିବେ ବା କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରାର୍ଥୀ ଏହି ରାଲି ପାଇଁ ଆପ୍ଲାଏ କରିବେ, ପୁରୀ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ପିଲା ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ, ଭଦ୍ରକ, କଟକ, ଖୋର୍ଦ୍ଧା, ବାଲେଶ୍ୱର, ମୟୂରଭଞ୍ଜ, ଯାଜପୁର, ଜଗତସିଂହପୁର, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ନୟାଗଡ଼, ଏଇ ଯେଉଁ 10ଟି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ କହିଲି, ଏଇ 10ଟି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟର ପିଲାମାନେ ଏହି ରାଲି ପାଇଁ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ଅଦର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ପିଲା ଏହି ରାଲି ପାଇଁ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ ନାହିଁ, ସେମାନଙ୍କର ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ଅଫିସ୍ ଯେଉଁ କଟକ ରହିଲା ସମ୍ବଲପୁର ପାଇଁ ଯେତେବେଳେ ଆସିବ, ଆଉ 10ଟି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ରହିବ ଗୋପାଳପୁର ପାଇଁ ଯେତେବେଳେ ଆସିବ, ଆଉ 10ଟି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, ତେଣୁ ଏଠି 3ଟା କାଟାଗୋରି ହୋଇଛି ଓଡ଼ିଶାରେ, 10-10ଟି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟକୁ କରିକି 3ଟା କାଟାଗୋରିରେ ରାଲି ରହୁଛି ଏଥିରେ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି ଜେଣ୍ଡର କ'ଣ ରହିବ, ମେଲ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍, ଏଥିରେ କେବଳ ମେଲ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ହିଁ ଭାଗ ନେଇପାରିବେ। ତ ସୋଲଜର ଜେନେରାଲ ଡ୍ୟୁଟି ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ କ'ଣ ହୋଇଥିବ, 10th ପାସ୍ କରିଥିବେ, ଯେଉଁମାନେ GD ପାଇଁ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ହେଉଛନ୍ତି ବା ଆପ୍ଲାଏ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, 10ମ ପାସ୍ କରିଥିବେ, ତା ସହିତ 45% ମାର୍କ ଆଗ୍ରିଗେଟ୍ ଉପରେ ରଖିଥିବେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଟୋଟାଲ୍ ଉପରେ 10ଥରେ 45% ମାର୍କ ହେଉଥିବ ଏବଂ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସବଜେକ୍ଟରେ 33% ମାର୍କ ରଖିଥିବା ଦରକାର। ଯଦି 33% ମାର୍କ ରଖିନାହାନ୍ତି ତ ଆପଣ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ନୁହଁ, ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ବୟସ ସୀମା କେତେ ରହିବ, 17 ବର୍ଷ 6 ମାସରୁ 21 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ବୟସ ହେଉଥିବ, ମନେ ରଖନ୍ତୁ ବୟସ ରହିବ 17 ବର୍ଷ 6 ମାସରୁ 21 ବର୍ଷ ଭିତରେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଜନ୍ମତିଥି 1 ଅକ୍ଟୋବର 1999ରୁ 1 ଏପ୍ରିଲ୍ 2003 ମଧ୍ୟରେ ଆପଣଙ୍କର ଜନ୍ମତିଥି ହୋଇଥିବ, ମନେ ରଖନ୍ତୁ 1 ଅକ୍ଟୋବର 1999ରୁ 1 ଏପ୍ରିଲ୍ 2003 ମଧ୍ୟରେ ଆପଣଙ୍କର ଜନ୍ମତିଥି ହୋଇଥିବ। ଏଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ହାଇଟ୍ କେତେ ହୋଇଥିବା ଦରକାର, 169 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ଅର୍ଥାତ୍ 5'6" ଆପଣଙ୍କର ହାଇଟ୍ ହେଉଥିବା ଦରକାର। ତା ସହିତ ୱେଟ୍ ମିନିମମ୍ ଆପଣଙ୍କର 50 କେଜି ହେଉଥିବ, ଚେଷ୍ଟ 77 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଅନ୍ଏକ୍ସପେଣ୍ଡେଡ଼ ଏବଂ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡେବୁଲ୍ ହେଲେ 82 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଚେଷ୍ଟ ହେଉଥିବ। ଏତିକି ଯଦି କ୍ରାଇଟେରିଆ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଫୁଲ୍ଫିଲ୍ ହେଉଛି ତ ଆପଣ GD ପାଇଁ ସୋଲଜର ଜେନେରାଲ ଡ୍ୟୁଟି ପାଇଁ ଆପଣ ଇଲିଜିବୁଲ୍ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ନେକ୍ସଟ ରହୁଛି ସୋଲଜର ଟେକ୍ନିକାଲ ପୋଷ୍ଟ, ଯେଉଁଥିରେ କି କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ରଖିଛନ୍ତି 2 ସାଇନ୍ସ ୱିଥ୍ 50% ମାର୍କ ଇନ୍ ଆଗ୍ରିଗେଟ୍ ଉପରେ ରଖିଥିବେ, 2 ସାଇନ୍ସ କରିଥିବେ, ତା ସହିତ 50% ମାର୍କ ଆଗ୍ରିଗେଟ୍ ଉପରେ ରଖିଥିବେ ଏବଂ 40% ମାର୍କ ଇଜ୍ ସବଜେକ୍ଟ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ସବଜେକ୍ଟରେ 40% ମାର୍କ ରଖିଥିବେ, ଆଗ୍ରିଗେଟ୍ ଉପରେ 40% ମାର୍କ ରଖିଥିବେ, 2 ସାଇନ୍ସ କରିଥିବେ, ବୟସ ସୀମା ଠିକ୍ 17 ବର୍ଷ 6 ମାସରୁ 23 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ବୟସ ହେଉଥିବ, ଯାହାକି ଜନ୍ମତିଥି 1 ଅକ୍ଟୋବର 1997ରୁ 1 ଏପ୍ରିଲ୍ 2003 ମଧ୍ୟରେ ଆପଣଙ୍କର ଜନ୍ମତିଥି ହେଉଥିବ, ମନେ ରଖନ୍ତୁ 1 ଅକ୍ଟୋବର 1997ରୁ 1 ଏପ୍ରିଲ୍ 2003 ମଧ୍ୟରେ ଜନ୍ମତିଥି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି ହାଇଟ୍, 169 ସେଣ୍ଟିମିଟର ହାଇଟ୍ ହେଉଥିବ, ଯେଉଁଟାକି 5'6" ହାଇଟ୍, ମିନିମମ୍ ୱେଟ୍ ହେଉଛି 50 କେଜି ହେଉଥିବା ଦରକାର, ଚେଷ୍ଟ ହେଉଛି 77 ଅନ୍ଏକ୍ସପେଣ୍ଡେବୁଲ୍, ଏକ୍ସପେଣ୍ଡେବୁଲ୍ ହେଲେ 82 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ଅର୍ଥାତ୍ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡେବୁଲ୍ ଯେତେବେଳେ 5 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଏକ୍ସପେଣ୍ଡେବୁଲ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ।
ये रहिबो आपनकर सोल्जर टेक्निकल पोस्ट पई प्लस टू साइंस 50% मार्क एग्रीगेट 40% मार्क इज सब्जेक्ट। नेक्स्ट देखिबा सोल्जर टेक्निकल जोटा नर्सिंग आसीस्टेंट और नर्सिंग आसीस्टेंट भेटेनरी पोस्ट जो रोचे सी भी ठीक सेमती प्लस टू साइंस करथिबे 50% मार्क एग्रीगेट उपर रखिथिबे 40% मार्क प्रत्येक सब्जेक्ट रखिथिबे अर्थात फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स बायोलॉजी एगुड़िक आप प्लस टू में रही दरकार निहाती भाव सब्जेक्ट। वयसीमा 17 वर्ष 6 मास 23 वर्ष भितर वयसीमा अर्थात जन्मतिथि 1 अक्टोबर 1997 - 1 एप्रिल 2003 आपंकर जन्मतिथि होतबो हाइट होतबो 168 सेंटीमीटर जोटा कि 5 फुट 6.5 इंच आपंकर हाइट होतबो वेट होतबो मिनिमम आपंकर 50 केजी चेस्ट होतबो 77 सेंटीमीटर अनएक्सपेंडेबल एक्सपेंडेबल हेले 82 सेंटीमीटर होतबो। तो आपन सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग आसीस्टेंट किंबा वेटरनरी आसीस्टेंट पई आपन इलिजिबल अप्लाई करी परिबे। नेक्स्ट देखिबा सोल्जर क्लर्क एवं स्टोर कीपर पोस्ट पई जहाँ कि प्लस टू पास करथिबे एनी स्ट्रीम आर्ट्स साइंस कॉमर्स जहाँ भी हो प्लस टू पास करथिबे 60% मार्क एग्रीगेट अर्थात फर्स्ट क्लास होता दरकार 60% एग्रीगेट उपर रखिथिबे एवं प्रत्येक सब्जेक्ट रे 50% मार्क रखिथिबा दरकार। तो आपन ए रैली पई इलिजिबल बा अप्लाई करी परिबे। हाई एज केते हिदिबो वयसीमा 17 वर्ष 6 मास - 23 वर्ष भितर वयसीमा होतबो आपनकर जहाँ कि जन्मतिथि 1 अक्टोबर 1997 - 1 एप्रिल 2003 जन्मतिथि होतबो हाइट होतबो 162 सेंटीमीटर जोटा कि 5 फुट 4 इंच आपनकर हाइट होतबा दरकार 5 फुट 4 इंच आपनकर हाइट होतले आपन एथिपई इलिजिबल मिनिमम वेट होची 50 केजी चेस्ट होची 77 - 82 सेंटीमीटर अर्थात 77 आपन अनएक्सपेंडेबल एक्सपेंडेबल हेले 82 सेंटीमीटर होतबो। ये रहिबो सोल्जर क्लर्क एवं स्टोर कीपर पोस्ट पई। लास्ट रहउची आपनकर सोल्जर ट्रेड्समैन जोटा कि 10th पास 10th पास रोचे क्वालिफिकेशन हो 10th पास करेंगे 33% मार्क इज सब्जेक्ट प्रत्येक सब्जेक्ट रे 33% मार्क रखिथे। सोल्जर ट्रेड्समैन पर जो मैंने इलिजिबल 10th पास करेंगे प्रत्येक सब्जेक्ट रे 33% मार्क रखिथे। तो वयसीमा से रोचे 17 वर्ष 6 मास - 23 वर्ष भितर वयसीमा होता दरकार जन्मतिथि अर्थात 1 अक्टोबर 1997 - 1 एप्रिल 2003 आपंकर जन्मतिथि होतबो हाइट केते दरकार एथिपई हाइट होची 169 सेंटीमीटर जोटा कि 5 फुट 6.5 इंच हाइट होतबो 5 फुट 6.5 इंच वेट होतबो 48 केजी मिनिमम वेट होतबा दरकार चेस्ट केते 76 सेंटीमीटर अनएक्सपेंडेबल रे 76 एक्सपेंडेबल हेले 81 सेंटीमीटर होतबो। नेक्स्ट होची आपनकर सोल्जर ट्रेड्समैन अर्थात 8th पास 10th पास करथिले आपन 8th पास करथिले आपन ई पोस्ट पई एलिजिबल हेइ परिबे। कोन बुद्धि सोल्जर ट्रेड्समैन 8th पास 10th 8th पास पई आपन 8th पास करथिबे आ 33% मार्क प्रत्येक सब्जेक्ट रे रखिथिबे। वयसीमा केते 17 वर्ष 6 मास - 23 वर्ष भितर आपन वयसीमा अर्थात जन्मतिथि 1 अक्टोबर 1997 - 1 एप्रिल 2003 हाइट ठीक से सेम 169 सेंटीमीटर जोटा कि 5 फुट 6.5 इंच वेट होची 48 केजी मिनिमम वेट 76 अनएक्सपेंडेबल चेस्ट होतबो अनएक्सपेंडेबल 76 एक्सपेंडेबल हेले 81 सेंटीमीटर चेस्ट होतबा दरकार। तो रिलैक्सेशन एठरे केते रहिबो रिलैक्सेशन केवल एसटी कैंडिडेट मानन पई रहउची हाइट रे 162 सेंटीमीटर दरकार हाइट चेस्ट दरकार 77 वेट दरकार 48 केजी केवल एसटी कैंडिडेट मानन पई रिलैक्सेशन अछि आउ अदर कैंडिडेट मानन पई रिलैक्सेशन किछ नाही जहाँ भी कहली सेम रहइबो। नेक्स्ट रहउची आपनकर फिजिकल फिटनेस रे कोन रहइबो 1.6 किलोमीटर रनिंग रहइबो जोंटा कि 5 मिनिट 30 सेकंड भितर जदि आपन क्वालिफाई करचोंती 60 मार्क पई परबे। मने रखंतु 1.6 किलोमीटर रनिंग जदि 5 मिनिट 30 सेकंड रे क्वालिफाई करचोंती 60 मार्क पाइबे जदि 5 मिनिट 30 सेकंड रो जदि 5 मिनिट 45 सेकंड भितर आपन क्वालिफाई करचोंती सॉरी 5 मिनिट 31 सेकंड रो 5 मिनिट 45 सेकंड भितर आपन जदि क्वालिफाई करचोंती 48 मार्क पाइबे किंतु 5 मिनिट 30 सेकंड भितर क्वालिफाई करले 60 मार्क पाइबे। नेक्स्ट होची पुलअप्स रहइबो 10टा पुलअप्स रे आपन 40 मार्क पाइबे 9टी पुलअप्स रे 33 मार्क 8टी पुलअप्स रे 27 मार्क 7टी पुलअप्स रे 21 16टी पुलअप्स कले 16 मार्क पाइबे 6टी पुलअप्स कले 16 मार्क पाइबे। नेक्स्ट रहउछि 9 फिट डिज आपन क्वालिफाई करियाक पडिबो जोंटा कि 9 फिट डिज आपनक रहउछि जिगजाग बैलेंस भी रहउछि आपन क्वालिफाई करियाक पडिबो एतिकि आपनक फिजिकल फिटनेस रे रहइबो। नेक्स्ट होची एथ पई आपनकर डॉक्यूमेंट्स कोन दरकार मोस्ट इंपोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कोन कोन दरकार कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू ब्रिंग फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स और सर्टिफिकेट इन ओरिजिनल विथ थ्री कॉपी नेबे थ्री कॉपी टू कॉपी लिख दे तो थ्री कॉपी हबो आपनकर
थ्री कॉपी जेरस कॉपी नवाक पड़ी बाव ओरिजिनल विथ थ्री कॉपी सेट अपन को जेरस नवाक पड़ी बाव मने रखन तो प्रथम रहुचे एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड हूँ आप प्रिंट बाहर कर पारे मेल आई डी आप एडमिट कार्ड आस मार्च रु आप चौबीस मार्च रु तीस मार्च भितर आसो डाउनलोड करेंगे प्रिंट आउट बाहर करेंगे नेक्स्ट रोज फोटोग्राफ 20 कॉपी 20टा फोटोग्राफ ने जोटा कि ह्वैट बैकग्राउंड होता दरकार मन रखु ह्वैट बैकग्राउंड होड़े कॉपी ने पूरा कलर किसी करवा दरकार नहीं ह्वैट बैकग्राउंड आप फोटो ने जोटा कि रिसेंटर हो नेक्स्ट रोज एजुकेशन सर्टिफिकेट ऑल एजुकेशन सर्टिफिकेट आपको नाक पड़ो मन रखु ओरिजिनल विथ थ्री कॉपी जेरेक्स जिते भी जेरेक्स कॉपी ने सबगुड़ी सेल्फ अटेस्टेड करेंगे नेक्स्ट रोज डोमिसाइल सर्टिफिकेट जोटा कि आप तहसीलदार ठू बाहर करेंगे डोमिसाइल सर्टिफिकेट जोटा कि रेसीडेंट सर्टिफिकेट कहते नेक्स्ट रोज कास्ट सर्टिफिकेट भी तहसीलदार तहसील रू बाहर आपंकर कास्ट सर्टिफिकेट फोटो निहाती भाव में लगी दरकार डोमिसाइल सर्टिफिकेट रे फोटो थी कास्ट सर्टिफिकेट रे आपंकर फोटो थी दरकार नेक्स्ट रोज स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट यहाँ कौटू आपंकर लास्ट स्टडी जो खाली स्कूल रू कहले हेनी लास्ट स्टडी अर्थात आपड़ी प्लस थ्री करी कलेज रू जा आनवाक पड़ा कैरेक्टर सर्टिफिकेट जदि आप स्कूल टेन्थ पास कर तो टेन्थ रू जाए आप लास्ट स्टडी अर्थात लास्ट टाइम जो पढ़ी से ही आप सर्टिफिकेट जाक पड़ा कैरेक्टर सर्टिफिकेट नेक्स्ट रोज कैरेक्टर सर्टिफिकेट ये रहा स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट आ गोटे रोज कैरेक्टर सर्टिफिकेट यहाँ कौटू कैरेक्टर सर्टिफिकेट सरपंच टू आनीपारे कि जो मर म्यूनिसीपाल्टी एरिया से म्यूनिसीपाल्टी ऑफिस जो रोचे से आप आने कैरेक्टर सर्टिफिकेट सरपंच टू आने जो मानक म्यूनिसीपाल्टी रोचे म्यूनिसीपाल्टी ऑफिस आने नेक्स्ट रोज अनमेरिड सर्टिफिकेट अनमेरिड सर्टिफिकेट ठीक सेमती आपको अनमेरिड सर्टिफिकेट सरपंच टू आनीपारे कि म्यूनिसीपाल्टी ऑफिस म्यूनिसीपाल्टी आनीपारे एनसीसी सर्टिफिकेट जो मैं अच्छी से मैंने नाक पड़ो स्पोर्ट सर्टिफिकेट जदि अच्छी किसी आपारे आफिडेविट गोटे नाक पड़ो आफिडेविट फर्माट से आप गोटे दस टंकिया नन जुडिशियाल स्टाम्प पेपर आने दस टकर नन जुडिशियाल स्टाम्प पेपर से जहाँ भी आफिडेविट से सहीटा को डिटो से टाइप करने तेणु आफिडेविट आपला नेक्स्ट हूँ सिंगल बैंक आकाउंट नाक पड़ो पान कार्ड नाक पड़ो आधार कार्ड नाक पड़ो ओरिजिनल विथ थ्री जेरेक्स कॉपी ने रखीदी थ्री सेट्स ऑफ जेरेक्स कॉपी सबगुड़िक जहाँ भी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल ने सबगुड़िक जेरेक्स ने थ्री सेट्स विथ सेल्फ अटेस्टेड अर्थात निजे सिग्नेचर करेंगे जेरेक्स कॉपी तीन सेट करेंगे सबगुड़िक निजे सिग्नेचर कर दरकार ये थिला डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स जदि आप नोटिफिकेशन डिटेल्स चाहते भल भाव डाउनलोड करूँ ताक भल रीड करूँ तापर अप्लाई करूँ ये मोर ऑफिशियल वेबसाइट www.odishafreejob.com विजिट करेंगे डिटेल्स इनफर्मेशन से पारे ऑफिशियल वेबसाइट लिंक पारे अप्लाई ऑनलाइन लिंक पारे एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड लिंक भी गूगल में सर्च करेंगे ना डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देचु www.odishafreejob.com विजिट करके डिटेल्स इनफर्मेशन पारे ये भिडियो बस इतनी इनफर्मेशन जब भिडियो भल लगता है निश्चित भाव गोटे लाइक करेंगे निजर सांग भिडियो को शेयर करेंगे भूलिए आज ये पुणी किसी लाटेस्ट सब इनफर्मेशन लेकिन आपको आसपी से विदाय नौ नमस्कार।